प्रिस्क्रिप्शन पर कब सिरप लिखा देख सब नॉर्मल लगा। फिर मैंने पेशेंट की एज देखी और मैं मेडिसिन देने से पहले रुक गया। आखिर एज देखकर ऐसा क्या चेंजेस हुआ? कफ सिरप का नाम सिमिलर हो सकता है, लेकिन उसमें इंग्रेडिएंट, स्ट्रेंथ और उसकी फॉर्मुलेशन अलग हो सकती है। इसीलिए बच्चों के प्रिस्क्रिप्शन में सिर्फ सिरप का नाम देख लेना ही इनफ नहीं होता। इसीलिए मैंने सिरप देने से पहले प्रिस्क्रिप्शन दोबारा देखा। थोड़ी सी भी कंफ्यूजन में मेडिसिन देना सही नहीं होता। पहले कंफ्यूजन क्लियर करना जरूरी है, फिर मेडिसिन डिस्पेंस करें, क्योंकि गैस करके मेडिसिन देना सेफ नहीं है। एक छोटी सी एज डिटेल से मेडिसिन सिलेक्शन का डिसीजन बदल सकता है, इसीलिए डॉक्टर या फार्मासिस्ट से जरूर कंफर्म करें।